let me go back to another piece in the puzzle. Yeah. Because we were lucky, complete by chance, we bumped into the priest who had actually installed the Ram idols in the Babri Masjid. He talks to us on camera, and he had a court case against him. He was in jail for some time for having broken and entered, along with a group of people. In the midnight, they broke and entered Babri Masjid in 1949, and they installed idols. They didn't appear there. Then there was videos that showed that it was a miraculous birth of Lord Ram inside the mosque. But this guy who actually physically put the idols there is on camera, and so that is evidence that should have been in court. 23 दिसंबर 1949 ईस्वी में आपने श्री राम लला जी का प्राकट उत्सव किया था और वहाँ बाबरी मस्जिद में भगवान का अवतार हुआ था आपके द्वारा। आपके ऊपर भी कोई ऑर्गेनाइजर था? उस नियुक्ति में प्रधान नैयर साहब थे। के नैयर जो यहाँ के डीएम थे। और 1949 से लगातार प्रतिमा रखी गई है, तब से नहीं हटाई गई अभी तक। तो आप ही ने रखी थी? महंत राम सेवक दास जी शास्त्री जी जो आप सामने में हैं, आपने ही रखी थी। हाँ जी, हमारे और भी सहयोगी थे, केवल मैं नहीं था। तो मूर्ति रखने का काम आपको कैसे, उसके बारे में आपने कैसे सोचा? ये तो स्वप्न रूप हुआ। उस स्वप्न को साकार किया मूर्ति रख के। गवर्नमेंट ने आपके नाम से वारंट जारी किया था। वो वारंट का नकल मैं इस समय आपको मौजूद है, मैं दिखा सकता हूँ आपको। जेल से कैसे निकल आए? जेल से फिर वो जमानत पर रिहा हुए, मुकदमे चले और मुकदमे से आप फिर बरी हो गए। नैयर साहब ने निर्णय दिया कि जब तक इस केस का फैसला न हो तब तक इसे बरी कर दिया जाए। मेरा जो प्रारंभिक काम था कि भगवान राम उसमें स्थापित हों, इस सिद्धांत लेकर जितना काम करना था मैं किया। अभी बोलने पे मुझे गवर्नमेंट बंद भी कर सकती है। इसलिए मैं बोलता हूँ नहीं। But let's go to one more point, because I think it might be useful to show the illogic of the argument that they're making. Yeah, which you see in the film. When I met a bunch of Karsevaks, and I asked them, I said, you know exactly that this is where Ram was born. I mean, the Babri Masjid is where Ram was born. So they were absolutely sure about that. They said, then when was Ram born? And they had no idea, because they said one said thousands of years, one said millions of years, one said in Treta Yuga, that is before history began. So you have no idea when Ram was born, but you know exact spot of where he was born. तो राम जी का जन्म कौन सी शताब्दी में हुआ? ये तो पौराणिक बातें हैं, इसको बताना तो हमारे लिए जरा सा असंभव होगा। राम जी का जन्म कहाँ हुआ ये मालूम है, मगर कब हुआ ये नहीं मालूम। नहीं, तिथि के विषय में कोई जानकारी मुझे देना असंभव लगता है। आप में से कोई और बता सकते हैं? ना, ऐसा तो नहीं जा सकता। आप बता सकते हैं? जी हम नहीं बता सकते, क्योंकि ये ऐतिहासिक विषय है और इतिहास में अपने आप को पिरो देने वाला ही व्यक्ति उसके बारे में कुछ बता सकता है। राम जी का जन्म कितने साल पहले हुआ? हजारों वर्षों की पूर्व। हजारों वर्षों की पूर्व। कौन सी शताब्दी? इसका इतिहास की पूरी विषय त्रेता युग में। इतिहास से आधुनिक इतिहास से इसका पता हम नहीं कर सकते।